आपको विश्वास नहीं होगा मगर इससे मजबूत फोन मैंने आज तक नहीं देखा। यह है Oppo F27 Pro Plus, जो डैमेज प्रूफ 360 डिग्री आर्मर बॉडी और IP69 की रेटिंग के साथ आता है। मानो या मत मानो, पर इसके 64 मेगापिक्सल के डुअल रियर कैमरा मक्खन जैसे फोटोज क्लिक करते हैं। और हाँ, फॉलो कर लो यार, MediaTek Dimensity 7050 और 5000 mAh की बैटरी के लिए 67 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ 6.7 इंच की शानदार फुल HD+ 3D कर्व्ड एमोलेड डिस्प्ले भी दी गई।